अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय चैनल। आज जो मैं रेमेडीज आपके लिए लेके आई हूँ वो स्नीजिंग यानी कि छींकों से मुतालिक है। हम सब जानते हैं कि मौसम बदल रहा है, आजकल छींके, नज़ला, जुकाम, बुखार, खांसी ये सब चल रहा है। तो मेडिसिन स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट रेमेडी जो हमारी स्नीजिंग में काम कर सकती है बेहतर, वो है सिलीशिया। सिलीशिया में हम देखते हैं मॉर्निंग के टाइम में सुबह के वक्त पेशेंट को नेजल ऑब्स्ट्रक्शन पाई जाती है, नाक में उसके रुकावट का एहसास है और साथ ही साथ वो उसकी सेंस ऑफ स्मेल बिल्कुल खत्म हुई भी होती है कि वो बिल्कुल सूंघ नहीं सकता, उसको कोई पता नहीं लगता खुशबू का या किसी चीज का। और साथ ही साथ उसके ये जो है सिलीशिया पेशेंट्स अमूमन चिली पेशेंट्स होते हैं कि बहुत ज्यादा ठंड लग जाती है, कि थोड़ी सी हवा ठंडी चली तो उनको बहुत डिस्कम्फर्ट फीलिंग आ जाती है इससे। लेकिन वार्म क्लोथिंग वगैरह पहन लेते, बॉडी को गर्माई मिल जाती है तो इनको बहुत बेहतरी फील होती है। और जैसे इनकी छींकों का मसला है वो भी ओपन एयर में ज्यादा होगा, तो वार्मथ मिलती है तो उससे बेहतरी आ जाती है। नेक्स्ट जो रेमेडी वो है आर्सेनिक एल्बम। आर्सेनिक एल्बम में जो है वो भी पेशेंट जो है ओपन एयर में उसको छींके ज्यादा आती हैं, इंडोर हो जाता है जब वो अंदर आ जाता है या फिर गर्माई उसको मिलती है, वार्म रूम में आ जाता है तो उससे वो बेहतर फील करता है। नेक्स्ट जो रेमेडी हमारी वो है एलियम सीपा। एलियम सीपा में हम देखते हैं कि पेशेंट जो है वार्म रूम में जैसे ही एंटर होता है वार्म रूम में उस वक्त या सोकर उठ रहा है तो उसको छींके स्टार्ट हो जाती हैं। और इसकी इंटरेस्टिंग सिम्टम है कि पीचेस यानी कि आड़ू को हैंडल किया उसने, हाथ वगैरह लगाया तो उससे उसको छींके स्टार्ट हो जाएंगी। फिर ओपन एयर में पेशेंट चला जाएगा, कोल्ड एयर में तो वो उससे बेहतर तौर पे छींकों का अफाका होता है। नेक्स्ट जो हमारी रेमेडी है वो है हिपरसल। हिपरसल में हम देखते हैं कि पेशेंट जो है उसको ओपन एयर में जाते ही स्नीजिंग स्टार्ट हो जाती है, कोल्ड एयर में फ्रेश एयर में वो गया है तो उसको छींके स्टार्ट हो जाएंगे और साथ थोड़ी देर के बाद उसका वाटरी नेजल डिस्चार्ज या फ्लूइड क्राइजर स्टार्ट हो जाता है कि वो फौरन उसको नाक से पतला पानी बहना शुरू हो जाता है। और वो लेकिन वो फिर बाद में चेंजिंग आ जाती है उसमें, वो बाद में रेशा बढ़ जाता है उसका। पहले स्नीजिंग होती है, देन उसको वाटरी क्राइजर होता है और साथ ही साथ थोड़ी देर के बाद उसको थिक येलो रेशा नाक में बनना शुरू हो जाता है। तो ये तीन ही स्टेजेस इसमें पाई जाती है क्योंकि इस हिपरसल जो है वो पल्स फॉर्मेशन की टेंडेंसी को भी खत्म करती है। तो यानी कि अगर हम वाइट नेजल डिस्चार्ज की बजाय येलो की तरफ जा रहे हैं तो ये बहुत बेहतर तौर पे काम कर सकती है। नेक्स्ट जो हमारी रेमेडी है वो है ट्यूक्रियम। ट्यूक्रियम में हम देखते हैं क्रॉलिंग सेंसेशन है नॉस्ट्रिल्स में पेशेंट के, और साथ ही साथ उसके स्नीजिंग के साथ आंखों से भी पानी आ रहा है, लैक्रिमेशन का भी प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाता है। एक और मेडिसिन जो स्नीजिंग में बेहतर तौर पे काम कर सकती है एक्यूट कंडीशंस में वो है एकोनाइट। तो अगर जैसे ही अभी नज़ला वगैरह स्टार्ट हुआ है, साथ में उसको बहुत छींके आ रही हैं, बिल्कुल वाटरी को राइज है, पतला पानी, नाक से रेशा आ रहा है और साथ बहुत छींके आ रही हैं, अभी स्टार्टिंग फाइट कर रही है तो हम एकोनाइट सजेस्ट करेंगे। नेक्स्ट जो हमारी मेडिसिन है वो है गैरिकस। गैरिकस में हम देखते हैं कि पेशेंट को स्नीजिंग या छींकों का मसला स्टार्ट होता है कफ के बाद, कि पहले उसको खांसी का मसला चल रहा है, खांस रहा है बहुत, और साथ ही उसको खांसी करने के बाद छींके स्टार्ट हो जाती हैं और उसके बाद वाटरी नेजल डिस्चार्ज भी आना शुरू हो जाता है। तो ये तीन चीजें उसमें पाई जाएंगी कि पहले कफ है, साथ उसके स्नीजिंग है, देन वाटरी कोराइजा। तो ये थी कुछ रेमेडीज जो कि छींकों को बहुत बेहतर तौर पे कवर करती